आला ऑफ रोडिंग हुई, इतनी गाड़ी गंदी हुई है। ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल ये ऑफ रोडिंग का स्प्रे। देखे वाटर स्टेन्स देखें आप गाड़ी के ऊपर, वाटर स्टेन्स। ये देखें मड गार्ड, ये देख रहे हैं कीचड़, देख रहे हैं आप कीचड़। हम लोग जो है वो स्वदेश के शाहरुख खान की तरह इस जंगल में पानी ढूंढ रहे हैं। मैं तो कहता हूँ कि ये देखें आप, we should go find more rain, more आला ऑफ रोडिंग हुई है। maybe we should get बाल्टी साथ ले आए होते। आला ऑफ रोडिंग हुई है, इतनी गाड़ी गंदी हुई है। ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल ये ऑफ रोडिंग का स्प्रे। ये देखें, इतनी तो गंदी रहती है। ये देखें आप, बागी गाड़ी बिल्कुल पेंट का कमाल है, पेंट का, वरना तो पूरी गाड़ी गंदी होती। ये देखें आप, ये देख रहे हैं रेलिंग कितनी गंदी है, देखें आप गौर से देखें। हाँ, ये बारिश के बाद आ रहा है। हाँ, ये देखें मड गार्ड, ये देख रहे हैं कीचड़, देख रहे हैं आप कीचड़। इतना तो हमारे घर के अंदर है यार। ये दूसरे ऑफ रोडर हमारे वडेरे भाई। ये देखें आप, देखें वाटर स्टेन्स देखें आप गाड़ी के ऊपर, वाटर स्टेन्स। क्या कह रहे थे आप मामू? हाँ, क्या हो रहा है? ये जो छोटे डॉट है, कॉमकास्ट के इंजीनियर कह रहे हैं कि जो छोटे डॉट है ये ठीक होने चाहिए। मतलब ये ज्यादा छोटी सड़क होनी चाहिए। हाँ, छोटी सड़क होनी चाहिए। छोटे डॉट का जो है ना इंडिकेटर उन्होंने निकाला, छोटी सड़क तो और रफ ऑफ डबल डॉट जो है वो थोड़ी मोटी सड़क। अच्छा, पानी नहीं मिला। One thing we can do, we can get out as well and then see if we can find other road. ये देखिए सर, एक और रैंगलर आ रही है। रैंगलर है यहाँ पे, ऐसा लगता है रैंगलर का डीलरशिप यहीं पे कहीं। इसकी ज्यादा गंदी लग रही है। गंदी की तो ले। क्या शायद वहाँ पानी हो शायद। चलो, बिकॉज़ ये हम गाड़ी थोड़ी ज्यादा गंदी करके आ रहे हैं हमसे। अभी हम मुझे पूछते हैं कि गाड़ी गंदी कहाँ करनी है सर, फिर देने की इंतजारी किधर है। हम लोग जो है वो स्वदेश के शाहरुख खान की तरह इस जंगल में पानी ढूंढ रहे हैं। पानी ढूंढने जा रहे हैं हम कि पानी मिल जाए हमें कहीं से, ताकि हम उसमें अपनी गाड़ी गंदी कर ले। कोई प्यासा नहीं है यहाँ पे। ये ना सोचे किसी को प्यास लग रही है तो वो है, गाड़ी गंदी करनी है यहाँ पे। बाद में पानी ढूंढेंगे गाड़ी साफ करने के लिए। वो अलग पानी है, वो अलग कहानी है। तो चल यार, पर खाना खाने चले।
वो कोई बिरयानी नहीं रखी है इसने, आप इतना एक्साइटेड है खाने के लिए? वो आलू बुखारे, वो है आलू बुखारे और जो है ना वो गुआवा, अमरूद और इस टाइप के आइटम रखे हुए हैं। अच्छा, साथ मराया हुआ है, हेल्दी सब जा रहे हैं। नहीं वी कैन गो समवेयर। हां बट फाइन, बड़ा क्या बात। अच्छा, पूरा पिकनिक स्पॉट का सामान ले गया है। ये चेक कर, ऑफ रोडिंग, ये ढूंढ रहा है पानी। ये साफ पानी है, इसमें नहीं उतार सकते। ये नदी। Hey, how you doing? He's looking for water. Muddy water. Muddy water. No, not this water. वो चेक करें दादी अम्मी को। You help? He's like rest of us guys. We don't like help. And we don't like direction. Yeah, that good one. ये देखें, दादा अब्बा की उम्र के हैं ये अंकल। Alright guys, which way are we going? That way? भाइयों और बहनों, इस उम्र में हम लोग चारपाई पकड़ते हैं, ये दो चप्पू पकड़ के निकल रहे हैं। हाँ, खड़े ये पेड़ की मामू के साथ, ये पेड़ की कमीने, इसको सीनरी। इसके इधर ये सीनरी है, ये क्या पेड़ है, वो भी सूखा। देखना आप, मामू की स्माइल चकात कर देना। ऐसा 2 महीने कश्मीरी में रह के एकदम फॉप बन के आ गए बिल्कुल। जगह जगह फोटो खिंचवा रहे। Oh my God, I gotta take a picture to put up here. It's all about the fun, man. See, it's all about the fun. Can you do this on a Tesla? No. हाँ, क्यों नहीं कर सकते? वो देख, होंडाई आई है। Hyundai Tesla क्या है? 4 व्हील ड्राइव है मेरी, होंडाई 2 व्हील है साली, फ्रंट व्हील वो भी। वो आ गई तो मेरी टेस्ला क्यों नहीं आएगी? ये क्या बात है सर? अच्छा चल, लेके आ टेस्ला नेक्स्ट टाइम। नहीं, वो ये तो यहाँ पे सामने यहाँ से आ रही है ना। There's a road right here. वो तो उसको भी पता है टेस्ला नहीं ला रहा। आएगी भी। ये चक्कर है आप, ऐसा लग रहा है ये ऑफ रोड करके आए। ये फर्स्ट वर्ल्ड ऑफ रोड है, गाड़ी भी गंदी नहीं होती। असल में यहाँ का धीरे धीरे क्यों जा रहा है, पता नहीं, बहुत सारी ऑफ रोड। हाँ, पेड़। ओह नाइस, माय हस्बैंड बिल्ट दैट ब्रिज। Oh, he did. Really? इनको भाग बनता है यहाँ पे आने का। अब घंटा पेल रही है तो सारे के सारे बात पेल रही है। ये भी बोला कि मजदूर था, इंजीनियर था। अब मेरा क्या गंदा हुआ थोड़ा। हाँ, और ये लेके ये आप लोग समझते नहीं है, आप लोगों को लग रहा है जैसे कोई डेंजरस ऑफ रोडिंग है। डेंजरस बहुत है, लेकिन यहाँ का पेंट इतना, टेक्नोलॉजी इतनी आगे है पेंट की, कीचड़ रिपेल कर देती है। ये नहीं समझे, लाइट नहीं ले आप, इंटरनल वाइब्रेशन है पेंट के अंदर जो कि कीचड़ उछाल के फेंक देती है। वाटर एक्टिवेटेड। गाड़ी चलती भी है, धुलती भी है। एक तो ये डालियां हटा यार। बेचारा डालियां हटा। किसने बोला? मशेटी ले लो तुम, मशेटी। इसको वो लगानी चाहिए। इसको वो ये असल में वडेरा ऑफ रोडर है, समझ में आई ना? ये आगे इसके मुलाजिम रहते हैं जो हटाते रहते हैं डालियां और ये ऑफ रोडिंग करते हैं। और फिर ये भाई साहब, हाँ भाई हम तो ऑफ रोडिंग करते हैं।
क्या लगता है आपको कितनी गंदी होंगी ये गाड़ियाँ? बिल्कुल गंदी नहीं है यार। इनका तो पता नहीं, मेरा लेंस बड़ा गंदा है। अब यही करना पड़ेगा। हाँ मुझे ये इसके लेंस के ऊपर कीचड़ डाल के ना फिर वीडियो बनाते सब गंदा लगेगा। तो करीब से करे, करीब से करे ना सर। इधर ले मेरी गाड़ी।